What is Kegels exercise? Kegels exercise is basically strengthening of the pelvic floor muscles. Now what is pelvic floor muscles? Pelvic floor muscles are those muscles that support the uterus, the bladder, the intestine and other visceral organs. मल्टीपल डिलीवरीज, मल्टीपल प्रेगनेंसीज, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन, एज या फिर मल्टीपल लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स के कारण इनमें वीकनेस हो जाती है. इनकी वीकनेस के कारण यूरिन लीकेज के इश्यूज आ जाते हैं. छींकने खांसने पे या वेट लिफ्टिंग करने में यूरिन लीकेज के इश्यूज आते हैं, बोथ मेल्स एंड फीमेल्स में. देन फीमेल्स में यू कैन हैव यूट्राइन प्रोलैप्स इश्यूज एंड मेल्स में इरेक्टाइल डिसफंक्शन इश्यूज आर सीन बिकॉज ऑफ पेल्विक फ्लोर मसल वीकनेस. अब हम इसकी स्ट्रेंथनिंग कैसे कर सकते हैं? कीगल्स एक्सरसाइज एंड इट्स वेरिएशंस हेल्प इन स्ट्रेंथनिंग ऑफ द पेल्विक फ्लोर. कीगल्स एक्सरसाइज बेसिकली सिंपली बस एक आप वजाइनल कॉन्ट्रैक्शन करना होता है एंड रिलैक्स करना होता है. इसके लिए जस्ट इमेजिन दैट आपको यूरिन आ रही है एंड आपको यूरिन को होल्ड करना है. तो आप अपने वजाइनल मसल्स को स्क्वीज़ करेंगे, 5 काउंट्स के लिए होल्ड करेंगे एंड देन रिलैक्स करेंगे. अगेन स्क्वीज इट फॉर 5 काउंट्स एंड देन रिलैक्स. धीरे धीरे आप इन कॉन्ट्रैक्शन के टाइम को आप बढ़ा सकते हैं. जो आपने 5 काउंट्स कॉन्ट्रैक्ट किया था, होल्ड इट फॉर 7 काउंट्स, देन 10 काउंट्स, देन 12 काउंट्स, दिस वेज. एंड आपको इसे 40 to 50 टाइम्स पर डे करना होता है, तब जाके ये इफेक्टिव होती है. इट कैन बी डन इन एनी पोजिशन. यू कैन डू इट इन सिटिंग पोजिशन, यू कैन डू इट इन लाइंग डाउन पोजिशन. Any position is okay with it, and then slowly you can progress to its variation. Stay tuned for watching the variations of Kegels exercise.